तीन ऐसे पक्षी जिनकी आवाज सुनकर आप लोगों के होश उड़ जाएंगे और इन पक्षियों की आवाज बहुत ही खतरनाक है। नंबर 3 सुबेल। ये जब भी अपना मुंह निकालता है तो मानो ऐसी आवाज आती है जैसे कोई AK-47 चल रही हो। नंबर 2 लून। अगर इसकी आवाज को कोई रात में अकेला सुन ले तो वो तो डर के ही मर जाएगा। ये रही इसकी आवाज। नंबर 1 लॉफिंग कुकाबुर्रा। इसकी आवाज कुछ ऐसी है जैसे कोई चुड़ैल हंस रही हो। ये रही इसकी आवाज।